देखिए 20 साल से ये फ्रिज बंद था, हम लोग आके सही किए हैं इसको। देखिए मनाली, देखिए मनाली गिर रहा है ना, तो ये कितना मोटा मोटा बर्फ जम रहा है। ये यही बनाने वाले हैं। दूसरा कंपार्टमेंट देखिए, इसमें भी मनाली गिर रहा है। देखिए देखिए यही फ्रिज है, कंप्रेसर हो गया, फैन वगैरह सारा चल रहा है।